अस्सलाम वालेकुम। वी आर बिलाल आर्किटेक्ट फ्रॉम बहावलपुर। आज हम बहावलपुर अपनी एक साइट पे आए हैं इंटीरियर्स के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ हमने फाउंड किया है कि पूरे घर को टर्माइट लगा हुआ है और क्लाइंट इस चीज़ से नावाकिफ़ है। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि टर्माइट जो है वो बहुत ज़रूरी है, इसको ज़रूर करवाएं, अदरवाइज़ आपको बहुत सारा माली और ज़हनी नुकसान होगा।